नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त मनीष शर्मा। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल मनीष फार्मेसी वाला। आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ जिन लोगों को अधिकतर सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार, ये चारों चीज़ कॉम्बो एक साथ होती हैं और अधिकतर बनी रहती हैं, उनके लिए सबसे बेस्ट टैबलेट मैं लेके आया। इस टैबलेट का नाम है चेस्ट एंड कोल्ड टैबलेट। ये टैबलेट इतनी अच्छी है, 4 बीमारियों में काम आने वाली टैबलेट है। सबसे ये सर्दियों का मौसम चल रहा है, उसके लिए सबसे ज़्यादा बेस्ट टैबलेट है। इस टैबलेट को यूज कीजिएगा, आपको बहुत ही फ़ायदा मिलेगा। धन्यवाद।